हेलो चिल्ड्रन, आज हम पढ़ेंगे स्टोरी अ टेल ऑफ टू बर्ड्स। टेल मीन्स स्टोरी। दो बर्ड्स की आज हम स्टोरी पढ़ेंगे। एक जंगल था, उसमें एक मदर बर्ड रहती थी अपने दो बच्चों के साथ अपने नेस्ट में। अचानक एक दिन बहुत तेज आंधी आई, स्टॉर्म एंड थंडर, और उसका जो नेस्ट था वो हवा से उड़कर गिर गया। और जो मदर बर्ड थी उसके ऊपर एक ट्री की ब्रांच ने आके हिट किया और वो मर गई। लेकिन उसके दोनों बच्चे बच गए। तेज हवा का झोंका आया और उसके बच्चों को दूर उड़ाकर ले गया। एक बच्चा उसका जाकर गिरा एक चोरों की गुफा के बाहर, जिसमें अंदर लुटेरे रहते थे, उनकी केव के बाहर। दूसरा बच्चा जाकर गिरा जहाँ पर एक ऋषि का आश्रम था। एक दिन वहाँ के राजा जंगल में शिकार करने गए और करते करते घने जंगल में चले गए और वो रास्ता भी भटक गए। अब वो थक चुके थे और रास्ता भटक गए थे, तो उन्होंने सोचा थोड़ा सा वो रेस्ट कर लें। अब वो रेस्ट करने के लिए बैठे। संयोग से वो जहाँ बैठे वो चोरों की गुफा थी, उनके लुटेरों की गुफा थी। राजा को बाहर बैठा हुआ देखते ही वो एक बर्ड बोली, अरे जल्दी आओ, बाहर कोई बैठा है, जल्दी आओ, कम एंड टेक अवे हिज ज्वेल्स एंड हिज हॉर्स, अदरवाइज ही विल रन अवे। जल्दी आओ, राजा का घोड़ा और उसके जेवर ले लो, नहीं तो वो भाग जाएगा। राजा बड़ा घबरा गया, भाई ये कैसा पक्षी है। तुरंत वो डरकर वहां से चले गए। थोड़ी दूर बाद वो उस ऋषि के आश्रम में आए। वहां वो बैठे रेस्ट करने लगे। अचानक एक बर्ड की आवाज़ उन्होंने सुनी, जो कह रही थी, प्लीज़ आप अंदर आइए, थोड़ा सा पानी पीजिए और विश्राम करिए, कुछ ही देर में ऋषि आने वाले होंगे। राजा को बड़ा आश्चर्य हुआ कि इसी पक्षी जैसी आवाज़ अभी मैंने सुनी, जो कह रहा था कि आओ और राजा को लूट लो, और ये आवाज़ कितनी सुंदर है जो कह रही है अंदर आओ और पानी पी लो और रेस्ट करो। इतने में ऋषि आ गए। राजा ने सारी कहानी उनको बताई। तो ऋषि ने कहा कि अ मैन इज़ नोन बाय द कंपनी ही कीप्स। एक मनुष्य अपनी संगति से ही जाना जाता है। पहले वाला पक्षी हमेशा लुटेरों के साथ रहता है, तो उसने वही कुछ सीख लिया, और ये पक्षी जो है ऋषि के आश्रम में रहता है, इसलिए इसने वही सब संस्कार सीखे जो आश्रम में हम लोग आपस में करते हैं। तो इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है कि हमें हमेशा अच्छी संगति में ही रहना चाहिए, जिससे हमारे अंदर भी अच्छे ही गुणों का विकास हो। थैंक यू।